अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, एडवांस ईद मुबारक। एडवांस ईद मुबारक के साथ आपके लिए एक खूबसूरत गज़ल ईद से पहले समयन की नज़र करना चाह रहा हूँ। गौर से सुनिएगा और जवाब भी ज़रूर दीजिएगा, आपके जवाब का इंतज़ार रहेगा। ईद गज़ल। ज़रा सा मुस्कुरा देना ईद से पहले पहले, ज़रा सा मुस्कुरा देना ईद से पहले पहले, हर एक गम को बुला देना ईद से पहले पहले। ना सोचो कि किस किस ने दिल दुखाया, ना सोचो कि किस किस ने दिल दुखाया, हमको माफ़ कर देना ईद से पहले पहले। क्या पता फिर मौका न मिल पाए आपको, क्या पता फिर मौका न मिल पाए आपको, इसलिए दिल को साफ कर लेना ईद से पहले पहले। हो सकता है हम रहें ना रहें, हो सकता है हम रहें ना रहें, इसलिए देते हैं ईद की मुबारक ईद से पहले पहले। हैप्पी ईद मुबारक इन एडवांस। अपनी दुआओं में, अपनी नेक तमन्नाओं में और अपनी इस ईद की खुशी में मुझे भी खुशियों में शामिल कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट्स, सब्सक्राइब और शेयर करना कभी मत भूलिएगा। खुदा हाफिज़।